Good morning students, Hare Krishna. Today is our English subject period. So take out your literacy skills book and show the page number 116. आज हमारा इंग्लिश का पीरियड है तो आप अपने लिटरेसी स्किल बुक में पेज नंबर 116 शो कीजिए. Today's our topic is sounds of animals. आज हम sounds of animals पढ़ेंगे. मीन्स एनिमल्स जो अलग अलग तरह के एनिमल्स है उनका साउंड भी अलग अलग तरह का होता है, तो आज हम उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे. वैसे तो आपको कई तरह के एनिमल्स का साउंड निकालना आता है. आप लोग कैट, डॉग इनका साउंड इजीली निकाल लेते हैं ना. तो इनमें कुछ और भी एनिमल्स हैं जिनके साउंड के बारे में आज हम पढ़ेंगे. रीड द साउंड्स दीज एनिमल्स मेक. ये जो एनिमल्स की पिक्चर दी हुई है, ये जो एनिमल्स है ये किस तरह का साउंड निकालते हैं ये आज हम देखेंगे. फर्स्ट पिक्चर किसका है ये? ऑल ऑफ यू नो वेरी वेल. यस, काऊ. काऊ काऊ का साउंड कैसा होता है? MOO मू. काउज मू. मीन्स काऊ का साउंड क्या है? काऊ कैसी आवाज़ निकालती है? मू करके, मू करके. ओके. नेक्स्ट है बी. बी यानी मक्खी. बीज बज. मक्खी जब उड़ती है तो उसको वो कैसा साउंड निकालती है? बज करके. BUZZ बज. स्नेक. किसका पिक्चर है? स्नेक का. स्नेक यानी सांप. स्नेक्स हिज. स्नेक कैसी आवाज़ निकालता है? हिस करके. कैसी? HISS हिस. आउल्स. OWLS आउल्स. हूट. आउल जब बोलता है तो उसके साउंड में हूट की आवाज़ आती है. CATS कैट्स. MEW म्यू. कैट्स म्यू. कैट्स की आवाज़ तो सभी को आती है. कैट्स कैसे बोलती है? म्यू करके बोलती. म्यू. LIONS लाइन्स. लाइन्स रोर. शेर दहाड़ता है ना, सबको आता है शेर की तरह दहाड़ना. तो लाइन्स के साउंड को हम क्या, जो आवाज़ निकालता है उसके साउंड को हम कहते हैं रोर. रोरिंग करना मीन्स दहाड़ना. Show the page number 117. Match the animals with the sounds they make. अब आपको ये पिक्चर्स देखनी है एनिमल्स की और उनके साउंड से उनके डॉट को मैच करना है. ये क्या है? बी. बी का साउंड होता है बज. काऊ का साउंड कैसा होता है? यस, मू करके. तो हम इसको काऊ को इस साउंड से मैच करेंगे. कैट का साउंड म्यू. MEW म्यू. लाइन क्या करता है? रोर. दहाड़ता है. आउल. आउल का साउंड क्या होता है? हूट. एंड लास्ट स्नेक. स्नेक कैसे बोलता है? स्नेक का साउंड होता है हिस करके. ओके. नाउ अवर क्लास इज ओवर. हरे कृष्णा.